गाइस मैं यहाँ पे फर्स्ट वार्निंग आपको दे रहा हूँ कि भाई जो मैंने पीसी बिल्ड किया है 10,000 रुपये का, वो कुछ लिमिटेड बंदों के लिए है कि कुछ ऐसा है कि भाई मेरे पास 10,000 रुपये है, मैं उससे 1 रुपये भी ज़्यादा ऊपर खरीदना नहीं चाहता, तो वो लोग ही मेरा पीसी बिल्ड देखना और करना। और जो 40-50 हज़ार का पीसी बिल्ड कर सकते हो तो भाई इससे तो दूर ही रहना, 10,000 के पीसी के साथ दूर ही रहना। पूरा मांजरा क्या है इसी वीडियो में बताऊंगा, तो चलिए वीडियो में चलते हैं। गाइस कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। गाइस आज का जो टॉपिक है 10,000 रुपये के अंदर हम लोग गेमिंग पीसी बनाने वाले हैं। हाँ गाइस आपने सही सुना, 10,000 रुपये के अंदर गेमिंग पीसी, प्रॉपर गेमिंग मशीन बनाने वाले हैं। अभी कुछ लोग ऐसा होंगे कि मनीष 10,000 के अंदर पॉसिबिलिटी ही नहीं है कि तू गेमिंग पीसी बना पाए। हाँ गाइस पॉसिबिलिटी है सब। मैं यहाँ पे आपको वार्न कर दूं कि मैंने सब सेकेंड हैंड पार्ट यूज़ किए, जो यूज पार्ट आते मैंने वही परचेस किया, ने वही यूज़ किए। बेंचमार्क इसी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, आपकी गेम कैसे चलेगी। मैंने 3-4 गेम के बेंचमार्क निकाल दिए, तो आखिरी में आपको देख के जाने का, तो आखिरी तक एंड तक वीडियो पूरा देखना। बात करो कंपोनेंट मैंने यहाँ पे कौन से लिए है, बात करो फर्स्ट कंपोनेंट के बारे में, जो अपना मदरबोर्ड यहाँ पे जो मैंने लिया है जेब्रोनिक्स की तरफ से H61 मदरबोर्ड। बहुत सारे H61 मदरबोर्ड आपको मिल जाएंगे। सेकेंड हैंड में लेने जाओ तो ऑलमोस्ट आपको 1100 से लेके 1200 रुपये का मिल जाएगा, और नवा लेना हो तो ऑलमोस्ट आपको 3,500 से लेके 4,000 रुपये तक मिल जाएगा नवे की। कुछ लोग ऐसा होंगे, हाँ गाइस मेरे को ऐसा लगा कि कुछ लोग ऐसा होंगे कि भाई हमको यूज पार्ट नहीं लेंगे, हमको सेकेंड हैंड पार्ट नहीं चाहिए, हमको नवे में पीसी बिल्ड करने का ये कंपोनेंट डाल के, तो ऑलमोस्ट आपको 14,000 रुपये का आसपास आपका बिल फटेगा। बात करते हैं यहाँ पे प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर यहाँ पे मैंने कौन सा लिया है, i3 थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर लिया है, जो आता है 2 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर है। जो पेंटियम कोटूडू उससे तो बहुत बेटर प्रोसेसर है, उससे तो बहुत अच्छा प्रोसेसर है, सबसे बेस्ट प्रोसेसर है। प्रोसेसर के प्राइस के बारे में बताओ तो न्यू आपको ऑलमोस्ट 2,500 से लेके 2,000 रुपये तक मिल जाएगा। अरे जाओ मार्केट में ढूंढो यार, अहमदाबाद में मार्केट है, सूरत जाओ, ना तो बड़ौदा में रहते हो तो ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको कंप्यूटर के शॉप में मिल जाएगा, जो जाके ढूंढो, थोड़ी उसके लिए मेहनत करो तो ही आपको मिलेगा, ना तो नहीं मिलेगा। कॉम्बो में मिलता है आपको प्रोसेसर, मदरबोर्ड और रैम। कॉम्बो में मेरे को ऑलमोस्ट 5,000 रुपये का कॉम्बो मिला था, तो कॉम्बो मिलता है तो बहुत अच्छा उठा लेना। यहाँ पे जो मैंने रैम ली है 4 GB की 1 स्टिक ली है, फिर आपको अपग्रेड करना हो कि भाई हमको 4 GB की और स्टिक डालनी है तो डाल सकते होगे, टोटल 8 GB की स्टिक हो जाएगी। बात करो यहाँ पे जो मैंने ग्राफिक कार्ड लिया है, ग्राफिक कार्ड भी लिया है। हाँ गाइस ग्राफिक कार्ड भी लिया है। ग्राफिक कार्ड का नाम है GT 960, बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है। ग्राफिक कार्ड कहाँ मिलेगा, अभी कुछ लोग होंगे कि मनीष भाई हमको ग्राफिक कार्ड कहाँ मिलेगा। भाई ग्राफिक कार्ड OLX वगैरह पे ट्राई करो, नहीं तो दुकानों पे जाओ, भंगार की दुकान पे जाओ, मिल जाएगा ग्राफिक कार्ड। ऐसा ही नहीं है कि ये लगाने का, बहुत सारे ग्राफिक कार्ड आते हैं 5,000 के बजट के होते हुए अंदर आपको ग्राफिक कार्ड मिल जाएंगे। आपको उसके ऊपर डेडिकेट वीडियो चाहिए तो नीचे में लिंक डाल दूंगा, अपने जो द इंडियन बजट गेमर है उनके जाके वीडियो देखो। और उनने बताया कि 5,000 रुपये के अंदर बहुत अच्छे ग्राफिक कार्ड आते हैं, तो जाओ वीडियो देखो, वहां से पसंद आया तो ढूंढो, और मिलेगा जरूर ग्राफिक कार्ड मिलेगा। और बात करूँ SMPS के बारे में, कौन सा भी उठा लेना, ऐसा कोई जरूर नहीं है कि एनटेक का उठाने का 2,000 रुपये का SMPS मिलता है। 1,000 के अंदर भी अच्छे खासे SMPS दूसरी कंपनी के आपको मिल जाएंगे, तो अमेजोन वगैरह पे ढूंढो, आसपास तपास करो तो मिल जाएंगे। बात करो कैबिनेट के ऊपर, हमें कुछ लोग ऐसा होंगे मेरी फैमिली के अंदर कि सबके पास मिनिमम कंप्यूटर होगा, उसका जो कैबिनेट है उसके अंदर सब मदरबोर्ड निकालो, ये डाल दो, बस हो गया कैबिनेट। कोई हमको 8 GB 12 GB नहीं चाहिए, 10,000 के अंदर रुपये आपको 8 GB चाहिए, तो आप गेमिंग करोगे या 8 GB को देखोगे, हमको तो गेमिंग से मतलब है। ऐसे ही बोलोगे ना मेरे को बस, तो फिर गेमिंग पे ध्यान देना, लुक करने उस पर मत जाना, लुक पे तो ऐसे ही खराब है बहुत पीसी हमारा। तो बस अंदर से देखो, अंदर मार्ड मटेरियल बहुत अच्छा डाला हुआ है। अभी बेंचमार्क वीडियो में आपको दिखा दूंगा, उससे पहले मैं आपको बोल देता हूँ कि भाई जिसके पास 40-50 हज़ार रुपये है खर्चने तो खर्च लेना, 10,000 के पीसी के ऊपर ध्यान मत देना, ये पीसी तो बिल्कुल भी मत बनाना। कुछ लोग ऐसा होंगे कि भाई मैं 10,000 रुपये डाल सकता हूँ, उसके ऊपर मेरे को कोई 1 रुपये मेरे को कोई नहीं मिलेगा, ना मेरे को घर वालों से भी नहीं मिलेगा, ना तो मैं खुद खर्च भी नहीं कर पाऊंगा, तो भाई वो उसके लिए पीसी है, समझे मेरे बात, उनके लिए वो पीसी मैंने बनाया है। तो जो खर्च सकते हो वो खर्चा करके वो इससे भी अच्छा पीसी बनते हैं तो बना लेना, प्लीज इससे दूर रहना, हाथ जोड़ के बोलता हूँ। और बेंचमार्क आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहे।
बेंचमार्क कैसे लगे नीचे में कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि बेंचमार्क निकालने में बहुत मेहनत होती है। तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक देना। और एक बार फिर से बोल रहा हूँ, पैसे तो अच्छा पीसी बिल्ड करना, ये पीसी पे ऊपर ध्यान मत देना। वीडियो यहां तक देखिए तो थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। और सपोर्ट फुल आपकी तरफ से मिल रहा है तो उसके लिए थैंक यू, बहुत बड़ा थैंक यू मेरी तरफ से। टिल देन गुड बाय, ऑलवेज सीखे रास्तों पे नहीं पढ़ना फीका। बाय।